स्टँडअप कॉमेडियनचा पहिला उद्देश होता पण आताचे जे स्टँडअप कॉमेडियन आहेत ते वेगवेगळ्या विचारसरणीमध्ये वाटलेले दिसत आहेत oh. तर त्याबद्दल काय मत आहे कारण आताचे स्टँडअप कॉमेडियन त्यांच्या कॉमेडी पेक्षा किंवा त्यांच्या या कलेपेक्षा ज्या राजकीय वादामुळे चर्चेत राहतात त्याच कदा जास्त ओळखले जातात तुमच्या प्रश्नापासून उत्तर आहे त्या गोष्टीचं की निखड मनोरंजन असलं पाहिजे मैं हम लोग पच्चीस साल से कर रहे हैं बीस साल से पच्चीस साल से मैं कर रहा हूँ राजू श्रीवास्तव जी करते हैं जॉनी लिवर जी करते हैं कभी भी उनको कोई केस नहीं हुआ कभी भी किसी हम तो नेता तो, मैं तो नितिन गडकरी साहब के सामने बोला मैंने कहा नितिन गडकरी हमारे देश के सच्चे मार्गदर्शक है क्योंकि जितने भी मार्ग हमें दिखाए हुए इन्होंने दिखाया बचपन में सिर्फ इन्होंने तीन ही फिल्में देखी थी महेश भट्ट की सड़क गोपाल वर्मा के रोड और इम्तियाज अली की हाईवे फिल्में देखी ये तीन काम पे लगे नीति तो सबका मैं करता हूँ किसी का कभी, कभी कभी आपके नीयत में दिल दिमाग आंखें आवाज नेचर नीयत और कंटेंट दिल दिमाग आंखें आवाज़ नेचर नीयत और कंटेंट साफ सुथरा होना चाहिए परमात्मा आपके साथ में और परमात्मा मतलब हमारी हमारे तो मैं दर्शक माए बाप ही हमारे लिए मैं तो उनको क्राउड नहीं प्राउड कहता हूँ भीड़ नहीं लीड कहता हूँ वो हंसते हैं तो हमारे घर बसते हैं वरनाम कॉमेडियन बहुत सस्ते हैं यात फक्त कॉमेडीच असं नाही पण म्हणजे कॉन्टेंट तुम्ही बोललात स्क्रिप्ट्स खूप महत्त्वाच्या आहेत स्क्रिप्ट साठी तुम्ही ते सगळे तुम्ही स्वतःच लिहिता हो की तुमची टीम वगैरे आहे आधी मी लोकांकडून अपेक्षा करायचो पण मला असं वाटलं की बाबा स्टँडअप अप कॉमेडी म्हणजे ऑल अबाउट एक वन मॅन शोज असतो की रायटर लिहू देऊ शकत नाही स्टँडअप अप कॉमेडी लिहू शकत स्टँड कॉमेडीला स्वतः तयार व्हावं व्हावं लागतं आता आत्ताची जी तरुण पिढी आहे त्यामध्ये अनेक जण स्टँड कॉमेडीकडे फुल टाईम करिअर म्हणून पाहतात सद्ध्या जो वेग आहे है बदलने का स्टैंड कॉमेडी कुल करियर सांगाल कुठलाही काम फुल टाइम जॉबच असतो हाफ टाइम पार्ट टाइम जॉब कुठलाच नसतो जो आप कर रहे हो अगर उसको फुल्ली आप तन मन धन से नहीं कर रहे तन मन धन से नहीं कर रहे हो तो नहीं पहुंच पाओगे तो अगर स्टैंडअप कॉमेडी में आना है तो सिर्फ ये देख के नहीं आना है कि कपिल शर्मा करोड़ रुपए कमा रहे तो मैं भी कमा लूंगा भाला आदमी कुछ करा तो मैं भी करूँगा नहीं पूरा फोकस करके आना पड़ेगा और उसकी विधाएँ सीखनी पड़ेगी अभी मैं जाता हूँ तो मैं टीवी पे जब करता हूँ तो मुझे यहाँ पे कितना एडिट करना है क्या करना है ये पता होना चाहिए शो में कर रहा हूँ वहाँ कितना होना चाहिए एक्टिंग का मौका मिला ओटीटी पे कर लेता तो ये सब ज्ञान आपको धीरे धीरे होगा तब जाके लोगों को आसान लगता है इसलिए लोग स्पीड में आ रहे हैं लेकिन वो इतना आसान है, है नहीं एक ही कपिल शर्मा बनेगा एक ही जॉनी रोल बनेगा एक ही उमर शरीफ बनेगा एक ही के, के के नायकर बनेगा पण बन, सुनील जी कपिल जी कपिलरिटी है भगवंत मान पॉलिटिक्स मध्ये गेला यशस्वी झाला कपिल शर्मा ने आता म्हणजे तो तुम्हाला कपिल शर्मा का नहीं होता वेरी गुड क्वेश्चन क्या है कि सबका अपना अपना एक फॉर्मेंस का बॉडी लैंग्वेज होता है अब जनता को किसका बॉडी लैंग्वेज अच्छा लग जाए बोल नहीं सकते बोले कि वही अमिताभ बच्चन वही राजेश खन्ना अगर लोगों को अच्छा लग गया था धर्मेंद्र बहुत बड़े स्टार थे लेकिन राजेश खन्ना सुपर बन गए अमिताभ बच्चन विनोद खन्ना भी थे लोगों को जिसका बॉडी लैंग्वेज अच्छा लग जाए ना परफॉर्मेंस का या बात करने का यही तो चीज़ें सीखनी है कि मैं मेरे अंदर क्या माइनस पॉइंट है उसके पास क्या प्लस पॉइंट है कल को वो भी सीखे कि सुनील पाल स्टेज पे करता है वो कभी कभी स्टेज पे करने में थोड़ा सा पीछे रहता है बोलता नहीं नहीं मैं मैं करूंगा यार सुनील आप लोग अच्छा करते मैं नहीं। वो उसका बड़कपन है कहने का मतलब है कि हर आदमी का अपना अपना सेक्शन बता हुआ है उसको वो चीज सीखनी मुझे वो चीज सीखनी नहीं सीखते की कला है इतना आसान नहीं जितना लोग समझ के बैठे हैं हाथ जुड़ के ने बाबा मेहनत करो आप आए हो इस लाइन में स्वागत है लेकिन मेहनत नहीं करोगे तो दुर्गत है कपिल शर्मा ऐसी शो मध्य बरेच चांगले आता मंडली है तुम्हारा नहीं कभी कि आपको ने भी बोला था कि लेकिन मैं बोला भाई वेट नहीं कर पाऊंगा खुद कहता है डू वेट नॉट नाउ नौ। तो अगर मेरा सोलो परफॉर्मेंस तो सोलो परफॉर्मेंस तो दो तीन बार बुला मुझे उसका कोई शो होगा तो मैं जरूर तुम्हारे होते जी मंडली का